है ना, इन होल्स को भी हम खोल लेंगे। जैसे देखिए ये होल्स खुल गया ना, तो ऐसे ये वाला होल भी खुल जाएगा। काम आए, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इन पिनों को सोल्ड करने के लिए इस पर हल्की सी जो है पहले फ्लक्स लगा लेते हैं, ऐसे इस तरीके से। हेलो फ्रेंड्स, एबीसी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज की जो वीडियो है, ये सैमसंग का एक फ़ोन आया है मेरे पास। इसमें जो प्रॉब्लम है, ये कभी कभी बैटरी ओवर हीटिंग टेम्परेचर की प्रॉब्लम देखता है। तो हम इसके अंदर सबसे पहले आज हम चार्जिंग जैक रिप्लेस करेंगे। तो मैं आपको आज बताऊंगा कि इस फ़ोन के अंदर चार्जिंग जैक किस तरीके से रिप्लेस करते हैं। तो सबसे पहले हमें फ़ोन को जो है वो ओपन करना होगा। तो हम फ़ोन को पहले ओपन कर लेते हैं। फ़ोन को ओपन कर लेते हैं पहले हम सारे इसके फ़ोन के स्क्रू खोल लेते हैं। इसको पहले सारे स्क्रू खोल के आज हम इसमें चार्जिंग जैक रिप्लेस करेंगे। तो आपको चार्जिंग जैक सिखाएंगे कि चार्जिंग जैक को हम किस तरीके से जो है रिप्लेस करते हैं। हमने इस फ़ोन को जो है ओपन कर लिया है। अब हम इसके जो है मदरबोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं। तो ये हमारा मदरबोर्ड है फ़ोन का। तो हम इसका जो है ये चार्जिंग जैक है, सबसे पहले हम इस चार्जिंग जैक को जो है हम रिप्लेस करके देखते हैं। तो आइए हम बताता हूँ मैं आपको कि चार्जिंग जैक को हम किस तरीके से जो है हम रिप्लेस करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस जैक को बाहर निकालेंगे। सबसे पहले हम इस जैक को बाहर निकालेंगे। तो हम क्या करते हैं कि हम इसके ऊपर थोड़ा सा फ्लक्स लगा लेते हैं इस तरीके से। ये फ्लक्स लगा के और हम इसको चार्जिंग जैक को बाहर निकाल लेंगे। अब
अपनी एसएमडी का जो टेम्परेचर है वो 350 पे कर लेंगे और एयर 1.5 या 2 पे कर लेंगे। तो हमारा चार्जिंग जैक बाहर निकल चुका है। अब इन होल्स को डी सोल्डर की हेल्प से सभी होल्स को क्लीन कर लेंगे। इस तरीके से ऐसे करके हम इसके जो होल्स है ना, इन होल्स को भी हम खोल लेंगे। जैसे देखिए ये होल्स खुल गया ना, तो ऐसे ये वाला होल भी खुल जाएगा। तो इसको थोड़ा सा हम कट कर लेते हैं। इसके जो पूरे होल्स हैं, आप होल्स देख रहे होंगे, इस होल्स को हम सभी होल्स को खोल देंगे एकदम अच्छी तरीके से। ठीक है, देखो ये होल सारे खुल चुके हैं, दोनों एकदम अच्छी तरीके से होल्स हमारे खुल गए हैं। तो अब हम इसमें नया जैक लेके अब हम इसमें एक नया जैक देते हैं। इस जैक को हम इस पे इस तरीके से फिट कर लेते हैं ऐसे। ठीक है, अब इस पे हल्की हल्की सी हम हीट देते हैं ताकि ये पूरा प्रॉपर अंदर चला जाए। देखिए इस साइड से तो चला गया। देखिए हमारा चार्जिंग जैक जो है अंदर प्रॉपर जो है वो चला गया है। ठीक है, अब हम इसमें जो है इसको जो है थोड़ा सा हम सोल्डर करेंगे आयरन की हेल्प से। थोड़ा इसके अंदर सोल्डर डालेंगे ताकि इसके अंदर मजबूती आ जाए। तो हम आयरन लेके इसमें यहाँ पे इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सोल्डर इसके अंदर एंटर कर देंगे ऐसे करके। ऐसे करके ठीक है। तो इस तरीके से हमने इसमें सोल्डर डाल दिया। तो देखिए हमारा जैक पे जो है, हमारा जैक जो है वो लग गया है। अब हम इसकी पिनों को जो है, ये जो आप इसकी पिनें देख पा रहे होंगे, ये इसकी पिनें हैं। इन पिनों को हम आपस में जो है शॉर्ट नहीं करना, सोल्ड करना पड़ेगा। शॉर्ट नहीं करना, सोल्ड करना है। ठीक है, इन पिनों को हमें सोल्ड करना पड़ेगा सही तरीके से ताकि हमारा जो चार्जिंग जैक है वो सही तरीके से जो है काम आए। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, इन पिनों को सोल्ड करने के लिए इस पर हल्की सी जो है पहले फ्लक्स लगा लेते हैं ऐसे इस तरीके से, और इन पिनों को जो है हम सोल्ड करते हैं ऐसे रख के।
इसकी पिनों को जो है हम सभी पिनों को जो है सोल्ड कर देंगे ऐसे इस तरीके से। एक चीज़ ध्यान देखनी है इसमें कि इसमें जो है पिनें जो है आपस में मैच नहीं होनी चाहिए। अगर पिनें आपस में मैच हो गई तो हमारा जैक जो है वो फिर शॉर्ट हो जाएगा, उससे फ़ोन भी शॉर्ट हो सकता है। तो हम इसको थोड़ा फ्लक्स डाल के जो है ठीक करते हैं। तो हमारा जो चार्जिंग जैक है वो एकदम अच्छी तरीके से लग चुका है। ठीक है, तो मैंने आपको ये चार्जिंग जैक लगाना बताया। ठीक है, इसकी पिनें भी हमने आपस में सारी सोल्ड कर दी हैं। देखो, तो आपको दिखा सकते हैं इस पिने की पिनें सब आपस में सोल्ड हो गई हैं, कोई आपस में पिन मैच नहीं है। ठीक है, तो आपको ये वीडियो कैसे लगे लाइक शेयर और कमेंट करना। थैंक यू।